Welcome to KASB's live webinar. My name is Iman Baloch, and today with me I have Faisal Irfan, who will be talking about the banking sector and will also be giving you some tips on it as well. Just to give you a brief introduction about Faisal. So Faisal has a bachelor's degree in accounting and finance from LUMS, and he's also CFA level 3 candidate. He has also worked both on the buy side and the sell side of equity research, and he's currently covering commercial banks and engineering sectors at KASB. Prior to joining KASB, Faisal has worked with ABL Asset Management and Integrated Equities, where he also looked after the chemicals and automobile sectors. So with that, I'll hand it over to Faisal Irfan to take it forward from here. Thank you, Iman. As Iman introduced me, my name is Faisal Irfan. So today I'll be talking about the banking sector and the tips about how to invest in the banking sector. So I'll share with you guys my presentation, and then we can start the session. So I guess, most of you guys must have known how a bank obviously works. So starting off, it is a very simple model that, a bank basically it takes deposit from the depositor, and then it pays some markup to the depositor on that deposit, and then it lends to obviously either individuals, corporates, or the government, and it earns a markup on that too. So the spread between the markup it earns and it pays to the depositor, basically that is the core income of the bank, and which is positively related to the interest rate. When interest rates badhte hain, obviously the spread between the markup that has been earned or jo deposit pe pay kiya jata hai wo badh jata hai, aur jab interest rates kam hote hain to obviously jo spread hai that thins, aur jo core income jo hai wo obviously kam ho jati hai. Recently jo sabse zyada cheez kisi bhi banking sector ko impact karti hai wo hote hain interest rates. Aapne recently agar dekho तो इंटरेस्ट रेट्स वर 3-4 मंथ्स बैक दे वर एट 13.25%. दैट वाज अ हिस्टोरिकली हाई लेवल. लास्ट टाइम अगर आपने स्लाइड भी देखी हो तो दिस लेवल वाज सीन इन बैक इन 2009. एट दैट टाइम इंटरेस्ट रेट्स वर दैट हाई, एंड देन दे टच्ड दिस एट इन 2019. सो आई मीन ऑब्वियसली व्हेन इंटरेस्ट रेट्स स्टार्टेड इंक्रीजिंग, सो द स्प्रेड of the banking sector obviously, or the core income of the banking sector also started to increase. And I mean, the basic thing which one should always know is ke jo interest rates hain, they are directly correlated with the inflation in the economy. So higher the inflation, higher will be the interest rates. So basically what happened, if you go back in 2017, so at that time GDP growth rate was around above 5%. We had a stable currency. There was no inflation in the economy, so our interest rates were around 5.75%. But then macroeconomic situation started deteriorating, so we had a very big current account deficit, due to which we had to obviously depreciate our currency. So when we depreciated our currency by more than 50%, so because we are an import driven economy, so import driven economy mein, because we kya depreciation ki wajah se इन्फ्लेशन जो है वो आने लगी, और उसके बाद ऑब्वियसली सेंट्रल बैंक ने इन ऑर्डर टू कंट्रोल दैट इन्फ्लेशन जो है वो इंटरेस्ट रेट बढ़ाने शुरू कर दिए. तो अगर आप फॉर एग्जांपल इधर देखें 2015, इफ यू लुक एट दिस ग्राफ, डिस्काउंट रेट वाज कांस्टेंट, इन्फ्लेशन वाज वेरी सबड्यूड, इट वाज बिलो 4%, 4.5%. देन ऑब्वियसली व्हेन वी डिप्रिशिएटेड आवर करेंसी, so inflation started to rise. So if you see here, the inflation touched as high as 12%. So the central bank has to obviously increase the interest rates in order to control the rising inflation. Or basically jo central bank hai wo ye obviously make sure karta that jo aapke real interest rates hain, they are obviously 1.5%. If you talk about historically last 20 years ka agar aap dekhen, तो इन्फ्लेशन और जो रियल जो नॉमिनल इंटरेस्ट रेट रेट्स हैं उनमें तकरीबन कोई 1.25 से 1.5% का ही डिफरेंस होता है. तो अगर आप इस ग्राफ को देखें तो हमेशा
in most of the cases, what has happened is ye blue line is obviously of inflation. So obviously your discount rate or your interest rates are wo, they are higher than the prevailing inflation. However, recently, agar aap dekhen, in the after the COVID-19, we saw really sharp monetary easing. So interest rates from 13.25% se jo hai wo cut ke takriban koi 7% pe jo hai wo aa gaye, jisne obviously banks ko negatively impact kiya because obviously unke spreads jo hai wo shrink hone lage hain. From the it is in a decade that we are in a negative real interest rate scenario. Currently inflation that is around 8%, or in order to provide relief, जो सेंट्रल बैंक है उसने जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो काट के तकरीबन 7% पे लिया, तो वी हैव अ नेगेटिव रियल इंटरेस्ट रेट. ऐसा कभी ऑब्वियसली इन नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस नहीं होता. ड्यू टू कोविड-19 जो है बैंक ने ये काम किया, सेंट्रल बैंक ने, कि वो इंटरेस्ट रेट्स इन ऑर्डर टू प्रोवाइड रिलीफ ऑब्वियसली कंज्यूमर डिमांड को जनरेट करने के लिए उन्होंने इंटरेस्ट रेट्स हैं वो काफी ज्यादा जो है वो कट कर दिए गए. जबकि प्रीवियसली अगर आप देखें हिस्टोरिकली तो इंटरेस्ट रेट्स जो होते हैं वो हमेशा जो है वो इन्फ्लेशन से 1.5-2% ऊपर होते हैं. इन रीसेंट टाइम्स जो है वो तकरीबन 1% नीचे हमारा नेगेटिव है रियल इंटरेस्ट रेट, विच इज ऑब्वियसली गोइंग फॉरवर्ड अगर आप देखें तो वी आर नॉट एक्सपेक्टिंग कि हम काफ़ी ज़्यादा कट देखेंगे गोइंग फॉरवर्ड, बिकॉज ऑब्वियसली इन्फ्लेशन अगर यहीं पर रही 8-8.5% या मे बी यू नो मे बी 9% चली जाए ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ फूड, ऑब्वियसली इन राइजिंग इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ, तो ऑब्वियसली वी कांट सी कट इन द नियर फ्यूचर. So what we are expecting is ke status quo hi rahega going forward. Ab agar aapne banking sector mein invest karna hai to obviously ek kafi bada sector hai, takriban 24% weight rakhta hai KSE 100 index ke andar. To the thing that obviously ke uska deposit base kitna bada hai. Agar aap pure banking sector ki baat kare to uska jo deposit base hai that is around 15.2 trillion. This is the number as at last quarter, March 2020. अगर आप recent number की बात करें तो there is 16.2 trillion के total जो है वो हमारे sector deposits हैं. Majority of the deposit are almost 61% जो है वो 6 बड़े बैंकों के पास हैं, जिसमें HBL, UBL, MCB, ABL, NBB और Nizam Bank शामिल हैं. तकरीबन 61% जो है वो 15.2 trillion का इन banks के पास ही है. अगर आप deposit base की growth की बात करें तो in the last 10 years deposit base तकरीबन कोई 14% के CAGR से increase हुई है. अगर सबसे बड़ा जो bank currently पाकिस्तान में है that is Habib Bank 16% जो है वो total deposit base का उसके पास है तकरीबन 2.4 trillion. उसके बाद UBL at 1.6 trillion, then MCB at 1.2 trillion, and then ABL at 1 trillion और फिर MEBL जो है that is less than 1 trillion, and then NBB is obviously because the government bank, तो अगर private banks की बात किया तो ये 5 बड़े bank हैं, और NBB अगर deposit base के हवाले से देखा जाए तो that is the second largest bank with a deposit base of 1.9 trillion. So if you want to evaluate the size of a bank, obviously जब invest करना चाह रहे हैं तो obviously you should know के deposit base is a thing by which you measure a size of a bank, because जितना बड़ा उसका deposit base होगा उतना ही ज़्यादा bank के पास funds होंगे to invest in either government securities or lend loans to corporate sector or jo obviously individuals hai. So higher the deposit base, bigger the bank is or bigger the bank's operations are. Iske baad obviously with deposit it is obviously koi na koi jo hai wo aapko cost pay karni hoti hai to the depositor when you take out deposit. To ek bank ki jo hai wo obviously 3 types of deposits hote hain. Agar aapne dekhta ho to the foremost deposits are the current deposit, जिनके ऊपर ऑब्वियसली बैंक कोई अमाउंट जो है वो पे नहीं करता. अब जो बैंक है उसकी कोशिश ये होती है करंट अकाउंट जितना ज्यादा हो उसके डिपॉजिट में उतना ही बेहतर है, बिकॉज जितना ज्यादा उसके ऑब्वियसली जीरो कॉस्ट डिपॉजिट हो गए, बिकॉज करंट अकाउंट डिपॉजिट के ऊपर वो कुछ नहीं रहा. फॉर एग्जाम्पल 100 रुपए का अगर डिपॉजिट है और उसमें से 50 रुपए के वो डिपॉजिट्स हैं जिसपे बैंक कुछ पे नहीं कर रहा, तो ऑब्वियसली दैट इज गुड फॉर द बैंक और उसकी जो कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट है वो डिक्रीज हो जाएगी. तो बैंक की ये कोशिश होती है कि वो करंट अकाउंट प्रोपोर्शन टोटल डिपॉजिट का ज्यादा से ज्यादा रखे. अगर आप ऑब्वियसली स्लाइड में देखें तो यहाँ पे बैंक अल्फा का करंट अकाउंट डिपॉजिट सबसे ज्यादा है, दैट इज अराउंड 43% के. अगर उसके 100 रुपए के बैंक अल्फा के डिपॉजिट हैं तो उसमें 43 रुपए के वो डिपॉजिट है जिसमें बैंक अल्फा कुछ पे नहीं करता. सही है, और दिस इज डायरेक्टली रिलेटेड टू ऑब्वियसली द कॉस्ट ऑफ द डिपॉजिट. आप नीचे देख भी रहे होंगे कि कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट अगर मैं लास्ट ईयर की कंपेयर करूँ तो सबसे कम बैंक अल्फा की है.
तो और उसके बाद जो है वो ऑब्वियसली सेविंग अकाउंट डिपॉजिट डाल सकते हैं जिसपे ऑब्वियसली बैंक जो है वो एक मिनिमम डिपॉजिट रेट जो है डिपॉजिटर को देता है. तो मिनिमम डिपॉजिट रेट इज ऑब्वियसली डिटरमिन्ड बाय द सेंट्रल बैंक. अगर आपने आई मीन दैट इज 150 बेसिस या 1.5% बिलो जो है वो पॉलिसी रेट या की रेट जो है मिनिमम डिपॉजिट रेट होता है जो पे करना होता है बैंक को. तो और किसी बैंक की ऑब्वियसली ये सेकंड नंबर प्रायोरिटी ये होती है कि वो सेविंग अकाउंट डिपॉजिट्स को मैक्सिमाइज करे और ये करंट अकाउंट या सेविंग अकाउंट दोनों मिला के जितने ज्यादा हो उतना बेहतर है. और फिक्स जो डिपॉजिट्स होते हैं वो कोशिश होती है सबसे ज्यादा कम रहे बिकॉज फिक्स डिपॉजिट्स जो होते हैं वो ऑब्वियसली दे आर ऑब्वियसली वेरी एक्सपेंसिव. तो बैंक की ये कोशिश होती है इन ऑर्डर टू मिनिमाइज द कॉस्ट कि वो अपने जो फिक्स डिपॉजिट्स हैं वो कम से कम रखे. अब अगर आप ऑब्वियसली ऊपर ग्राफ देखें बैंक अगला का तो दैट हैज अ हायर वेरी हाई करंट अकाउंट ड्यू टू व्हिच उसकी जो कॉस्ट है वो सबसे लो है अमंग द पीयर्स. सो अगर इफ यू वांट टू इवैल्यूएट अ बैंक सो ऑब्वियसली यू शुड फर्स्ट लुक एट द करंट अकाउंट डिपॉजिट बेस के करंट अकाउंट डिपॉजिट बेस कितनी ज्यादा है और सेविंग अकाउंट डिपॉजिट बेस कितनी ज्यादा. जितनी ज्यादा करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट या जैसे कासा बोलते हैं ज्यादा होगा दैट इज बेटर फॉर द बैंक. बट ऑब्वियसली द फर्स्ट प्रायोरिटी इज टू मैक्सिमाइज द करंट अकाउंट. हायर द करंट अकाउंट प्रोपोर्शन लोअर द कॉस्ट ऑब्वियसली. इसके बाद जो चीज है वो आपने ऑब्वियसली अगर लोन पोर्टफोलियो किसी भी बैंक का ऑब्वियसली जैसे मैंने एक्सप्लेन किया पहले भी कि बैंक टेक्स डिपॉजिट्स एंड देन इट ऑब्वियसली ईदर लेंड्स टू कॉर्पोरेट्स और इंडिविजुअल्स और ईदर इन्वेस्ट इन टू गवर्नमेंट सिक्योरिटीज. सो जो लेंडिंग वाला पार्ट है वो किस तरीके से ऑब्वियसली इवेल्युएट करना है. अब करंट सिनेरियो के अंदर व्हाट हैपेंड इज अगर आप ग्राफ नंबर 1 देखें जहां मेरा कर्सर है. So, I mean, what happened with the rise in interest rates, what happens is the non-performing loans hain, jinko hum NPLs kehte hain, obviously jo loans jo payback nahi honge, wo jo hai increase karna shuru kar jate hain banks ke. So, agar aap last cycle mein dekhen, to what happened in 2008 and 2009, that when interest rates or discount rates started increasing, so NPLs uske baad kaafi zyada tadad mein jo hai wo aane lag gaye the. Sahi hai. Aur uske baad, obviously, jab interest rates niche aane lage, to NPLs jo hai wo constant hone lage. और फिर ऑब्वियसली अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे दोबारा से हमारा जो इंटरेस्ट रेट थे वो बढ़ने लग गए और यहाँ पे अब एनपीएल जो है वो आने शुरू हो गए हैं एब्सोल्यूट अमाउंट के अंदर. सो वंस इंटरेस्ट रेट्स स्टार्ट इंक्रीजिंग सो व्हाट हैपेंस इज नॉट नॉन परफॉर्मिंग लोन्स और जो बैड लोन्स हैं वो बैंक की बुक में आना शुरू हो जाते हैं. बिकॉज ऑब्वियसली अगर पहले एक लोन था उसमें मैंने 6% देना था और वो एकदम बढ़ के तकरीबन 12 या 13% हो गया और मेरी ऑब्वियसली बिजनेस के अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है कि मैं 13% पे कर सकूं तो ऑब्वियसली आई एम गोइंग टू डिफॉल्ट. जब मैं डिफॉल्ट करूंगा तो ऑब्वियसली मैं बैंक को पैसा नहीं दूंगा. जब मैं बैंक को पैसा नहीं दूंगा तो उसके बैड लोन के नॉन परफॉर्मिंग लोन जो है वो इंक्रीज होना शुरू हो जाएंगे. तो जब इंटरेस्ट रेट्स इंक्रीज होते हैं ऑब्वियसली तो नॉन परफॉर्मिंग लोन्स भी जो है वो इंक्रीज होना शुरू हो जाते हैं. अब बेसिकली नॉन परफॉर्मिंग लोन्स जो है अगर आप पिछली साइकिल की बात करें इस उसके अंदर तो यहाँ पे अगर आप 2008 की बात करें 2008 के बाद जब इंटरेस्ट रेट जो है वो पीक हुए थे तो 2011 में जो आपका इन्फेक्शन रेशियो है बेसिकली इन्फेक्शन रेशियो इज कॉल्ड कि अगर 100 रुपए का लोन दिया हुआ तो उसमें से कितने रुपए का लोन जो है वो खराब हो गया. सही है. तो अब बेसिकली व्हाट हैपेंड इज 2010 के अंदर कि हमारा जो इन्फेक्शन रेशियो था या खराब हुए लोन्स थे एज अ परसेंटेज ऑफ द टोटल लोन्स दे टच एज हाई एज 15%. So what happened at that time is कि अगर 100 रुपए का लोन बैंकिंग सेक्टर ने किसी बंदे को दिए हुए थे या किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में लेंड किए हुए थे तो उसमें से 15 रुपए जो है वो खराब हो गए. तो एज हाई एज दैट जो है वो इन्फेक्शन रेशियो है नॉन परफॉर्मिंग लोन चले गए थे. अगर इफ यू लुक एट हियर इन द इन दिस ग्राफ करंटली दिस इज नॉट द सिनेरियो. अगर आप इन्फेक्शन रेशियो देखें तो इन्फेक्शन रेशियो इतना ज़्यादा डिटेरियट नहीं हुआ. 15% नहीं 8-8.5% के अराउंड है. जब लास्ट बेसिकली अपना रिव्यू चाहे किया था उसके मुताबिक 8.8% था. करंटली भी अगर आप देखें तो अगर टॉप 18 बैंक्स का उठा के देखें विच आई वाज इवैल्यूएटिंग तो इट इज लेस देन 9%. सो व्हाई इज इट द केस दिस टाइम कि एनपीएल उस तरीके से नहीं बढ़ रहे तो उसकी जो पहली ऑब्वियसली जस्टिफिकेशन ऑब्वियसली वो ये है कि जो एडीआर है मतलब जो लेंडिंग है अगर आप 2008 की बात करें तो उस वक्त लेंडिंग बहुत ज्यादा थी. ठीक है. यानी तकरीबन बैंक के अगर 100 रुपए के डिपॉजिट ने 75-76% जो है वो लेंडिंग की हुई थी टू द कॉर्पोरेट सेक्टर. करंटली इट्स नॉट द केस. करंटली इन दिस सिनेरियो व्हाट हैज हैपेंड इज कि जो ऑब्वियसली लेंडिंग है वो बहुत इज नॉट दैट एग्रेसिव. जो एडवांसेस टू डिपॉजिट रेशियो है मतलब अगर 100 रुपए के जो है वो डिपॉजिट हैं बेस तो सिर्फ उसमें 50 रुपए जो है वो लेंड किए गए
गए एज कम्पेयर टू 75% जो कि लास्ट साइकिल में जो है वो लैंड किए गए थे. तो लैंडिंग इज नॉट दैट एग्रेसिव. जब लैंडिंग ऑब्वियसली लेस होगी तो कॉर्पोरेट सेक्टर और द इंडिविजुअल तो ऑब्वियसली जो है वो एनपीएल खराब होने का खर्चा भी कम होगा. तो दिस इज व्हाट हैज हैपेंड इन द रीसेंट साइकिल दैट डिस्पाइट इंक्रीज इन द इंटरेस्ट रेट्स जो एनपीएल हैं दे हैव नॉट रोज टू दैट लेवल के वो 14-15% जो है वो टच करते हैं एज इट डिड इन द लास्ट साइकिल व्हिच इज ऑब्वियसली पॉजिटिव फॉर द बैंक. अब अगर ऑब्वियसली जो बैंक्स को अगर आपने इवेल्युएट करना है तो इन द करंट सिनेरियो इकोनॉमिक स्ट्रेस था ऑब्वियसली इंटरेस्ट रेट्स नीचे आ गए बट ऑब्वियसली ड्यू टू कोविड-19 देयर इज स्ट्रेस इन द इकोनॉमी और एनपीएल जो है वो आ सकते हैं. इफ यू वांट टू ऑब्वियसली इन्वेस्ट इन अ बैंक यू शुड बी लुकिंग एट के एडीआर किस तरह के हैं. इज अ बैंक हैज अ वेरी एग्रेसिव एडीआर. अगर बहुत ज्यादा एग्रेसिव एडीआर है तो ऑब्वियसली उसका रिस्क बहुत ज्यादा है बिकॉज जो नॉन परफॉर्मिंग लोन्स हैं जो बैड लोन्स हैं वो भी उसी हिसाब से आएंगे. फॉर एग्जाम्पल अगर एक बैंक है उसने 100 रुपए के डिपॉजिट थे और 70 रुपए के डिपॉजिट जो है वो लेंड किए हैं तो जो बैड लोन्स आने का खर्चा है वो ज्यादा होगा एज कम्पेयर टू वो बैंक जिसने 100 में से 50 रुपए लेंड किए हैं. तो ऑब्वियसली इफ यू आर इवेल्युएटिंग अ बैंक इन द करंट सिनेरियो ऑब्वियसली यू शुड बी लुकिंग एट के एडवांसेस टू डिपॉजिट रेशियो किस बैंक का ऑब्वियसली कितना एग्रेसिव है. हायर मतलब एडीआर और एडवांसेस टू डिपॉजिट रेशियो लेस मोर रिस्की द बैंक इज. इसके अलावा एक चीज होती है ऑब्वियसली इन्फेक्शन रेशियो जो है वो देखना चाहिए बैंक का कि इवन द ऑब्वियसली करंटली इन्फेक्शन रेशियो कहाँ खड़ा हुआ है और इन लास्ट 1 or 2 years इन्फेक्शन रेशियो किस तरीके से डिटेरियरेट हुआ है. अगर ऑब्वियसली इन्फेक्शन रेशियो ज्यादा है तो ऑब्वियसली जो लैंडिंग है इट्स नॉट दैट प्रूडेंट यानी उन इंडस्ट्रीज को नहीं लैंड किया हुआ जिनमें ऑब्वियसली स्ट्रेस कम है और मे बी गोइंग फॉरवर्ड जो है और ज्यादा आ सकते हैं. और अगर ऑब्वियसली जो नॉन परफॉर्मिंग लोन्स है इन्फेक्शन रेशियो जैसे हम कहते हैं वो अगर कम है तो ऑब्वियसली दैट इज दैट शोज के बैंक ने जो है वो काफी ज्यादा प्रूडेंट लैंडिंग की हुई है बिकॉज इट्स क्वाइट इंक्रीज इन द इंटरेस्ट रेट उसका जो इन्फेक्शन रेशियो है इतना ज्यादा इंक्रीज नहीं हुआ. यहाँ ऑब्वियसली चार्ट्स के अंदर मैंने ऊपर एडवांसेस टू डिपॉजिट रेशियो दैट इज द फर्स्ट मैट्रिक्स दैट यू शुड बी लुकिंग एट के हाँ अब जितना ज्यादा उसका एडवांसेस टू डिपॉजिट रेशियो होगा या जितनी ज्यादा उसने लैंडिंग की होगी दैट इज दैट शोज के उतना ज्यादा बैंक रिस्की है. दूसरी चीज यू शुड बी लुकिंग एट इज द इन्फेक्शन रेशियो के रीसेंट सिनेरियो के अंदर इन्फेक्शन ने किस तरीके से डिटोरिएट किया. अगर बहुत ज्यादा इन्फेक्शन जो है वो इंक्रीज हो रहा है तो ऑब्वियसली लैंडिंग उन सेक्टर्स को जहाँ पे स्ट्रेस बहुत ज्यादा है. अगर इन्फेक्शन रेशियो जो है वो ऑब्वियसली एक कटेल्ड हद तक रहता है तो दैट इज पॉजिटिव फॉर द बैंक के भाई उन्होंने वहाँ लैंडिंग की हुई जहाँ पे इतना ज्यादा जो है वो स्ट्रेस नहीं है उन सेक्टर्स के अंदर. सेकेंडली जो चीज ऑब्वियसली जब प्रोविजन आते हैं या बैड लोन्स आते हैं तो एनपीएल आते हैं बैड लोन आते हैं तो ऑब्वियसली बैंक्स जो है उनको प्रोविजन बुक करना पड़ता है. प्रोविजन ऑब्वियसली हिट्स देयर प्रॉफिटेबिलिटी डायरेक्टली. तो अब जो कवरेज होती है बेसिकली वो ये होती है कि ऑब्वियसली आपके पास फॉर एग्जांपल 15 रुपए का 100 रुपए की आपकी लैंडिंग थी उसमें से 15 रुपए जो है वो नॉन परफॉर्मिंग लोन्स आ गए. अब नॉन परफॉर्मिंग लोन्स के जब आ गए तो आपने ऑब्वियसली यू हैव टू प्रोवाइड फॉर देम आपने प्रोविजन बुक करनी है. तो आपने कितने ज्यादा बैंक्स कितने ज्यादा जो डिपॉजिट है उनकी प्रोविजन बुक की हुई है ऑलरेडी. फॉर एग्जांपल अगर मेरी 90% की कवरेज है तो इट मींस कि मैंने 15 में से 13.5 जो है रुपीज के लोन उसके लिए और मैंने पहले से प्रोवाइड किया हुआ. तो गोइंग फॉरवर्ड अगर एनपीएल आते भी हैं और ये एनपीएल रेशियो यहाँ से बढ़ जाता है तो मेरे ऊपर जो ऑब्वियसली हिट होगी पीएनएल के ऊपर वो इतनी ज्यादा नहीं होगी एज कम्पेयर टू वो बैंक जिसने 70% प्रोवाइड किया हुआ बिकॉज उसके पहले से ही जो प्रोविजनिंग है वो सिर्फ 11.5% के ऊपर है या 10.5% के ऊपर है तो उसने वो भी प्रोवाइड करना है जो 4.5 एडिशनल आएगा और आगे जो प्रोविजन ऑब्वियसली एनपीएल इंक्रीज होंगे उसके लिए भी इट हैज टू प्रोवाइड फॉर. तो ऑब्वियसली यू शुड बी लुकिंग एट के कवरेज कितना ज्यादा है. हायर द कवरेज बेटर इट इज फॉर अ बैंक. अब बेसिकली ये दिस चार्ट्स ऑब्वियसली शो के जो टॉप बैंक्स हैं उनका एक्सपोजर कौन कौन सी इंडस्ट्रीज के अंदर है. आई मीन इन पाकिस्तान ऑब्वियसली बैंक डोंट टेक अ लॉट ऑफ रिस्क सो मोस्टली जो बैंक्स हैं उन्होंने पावर सेक्टर के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो अपना एक्सपोजर लिया हुआ बिकॉज पावर सेक्टर में ऑब्वियसली इट्स डॉलर हैज करेंसी दो मैटर की तरह चली जाए डॉलर हैज 14% का IRR जो है वो कंपनीज को मिलता रहता है तो बेसिकली द चांसेस ऑफ डिफॉल्ट आर ऑब्वियसली वेरी लो. सो मोस्ट मेजॉरिटी ऑफ द बैंक्स दे गो फॉर द पावर सेक्टर और जो रिटेल या होलसेल की जो बेस है दैट इज वेरी लो. इन द करंट सिनेरियो यू शुड बी लुकिंग एट के बैंक्स ने ऑब्वियसली उन सेक्टर्स में तो नहीं लैंडिंग की हुई जहाँ पे ज्यादा स्ट्रेस है.
अगर ज्यादा स्ट्रेस वाले ऑब्वियसली सेक्टर्स हैं तो ऑब्वियसली यू शुड बी मिनिमाइजिंग द एक्सपोजर इन दैट बैंक कि जहां पे जो है वो लेंडिंग उन सेक्टर्स में हुई हो जहां स्ट्रेस बहुत ज्यादा है. करंटली ऑब्वियसली पहले तो एडीआर बहुत ज्यादा कम है हमारे बैंक के, दूसरी उन्होंने जो लेंडिंग की हुई भी है वो भी बहुत प्रूडेंट है. ज्यादातर कॉर्पोरेट लेंडिंग है जो है बड़े बैंकों ने की हुई और ऑब्वियसली पावर सेक्टर के अंदर टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर जो है वो लेंडिंग हुई. ऑब्वियसली गिवन द करंट COVID-19 सिचुएशन नो सेक्टर इज फुल प्रूफ. ऑब्वियसली क्रैक्स हर जगह जो है वो नजर आएंगे, एनपीएल कहीं से भी आ सकते हैं. But obviously chances of NPL are very low because of the prudent lending of the banking sector. Because बहुत काफी ज़्यादा जो है वो जो lending है वो इतनी aggressive नहीं है first of all, और जो lending है भी वो भी जो है वो काफी ज़्यादा नाप तोल के जो है वो lending की जाती है, जिसकी वजह से NPL जो है वो आने का इतना खर्चा नहीं है as compared to last cycle. अगर last cycle की बात करें तो obviously जो infection ratio था वो बढ़ के 7% से 15% के 16% के ऊपर चला गया था. वो वाली जो है वो scenario is unlikely or less likely to repeat. अब बात कर लेते हैं COVID-19 की वजह से जो है वो क्या इम्पैक्ट आया. तो सबसे पहले तो ऑब्वियसली स्टेट बैंक ने 625 बेसिस से जो है वो इंटरेस्ट रेट्स कट किए, जिसकी वजह से इन ऑर्डर टू जनरेट डिमांड और स्टिमुलेट द इकोनॉमी ताकि कंज्यूमर डिमांड जनरेट हो. इसके अलावा अगर आप लोन बुक की बात करें तो तकरीबन जो है 605 बिलियन के लोन, टोटल जो लोन बुक है दैट इज अराउंड 7 ट्रिलियन की हमारी जो है वो टोटल लेंडिंग बुक है ऑफ द बैंकिंग सेक्टर. उसमें से तकरीबन कोई 605 बिलियन दैट इज अराउंड 7-8% जो है वो जो है उनके लोन जो है वो डिफर किए फॉर द नेक्स्ट ईयर. SBP ने ऑब्वियसली कहा था कि दे विल डिफर द प्रिंसिपल पेमेंट्स फॉर द नेक्स्ट ईयर इफ रिक्वेस्टेड. ऑब्वियसली अगर कोई बिजनेस जो है वो डिफिकल्टी फेस कर रहा है तो दे विल ऑब्वियसली डिफर द पेमेंट फॉर द नेक्स्ट ईयर बिकॉज ऑफ द इकोनॉमिक डिफिकल्टी. इसके अलावा 143 बिलियन के जो हैं वो लोन्स जो हैं वो रीस्ट्रक्चर किए गए. COVID-19 की वजह से ब्रांचेस काफ़ी ज़्यादा ऑब्वियसली स्टार्टिंग में तो बंद हो गई थी. तकरीबन जो मेजॉरिटी बैंक्स थे उनकी तकरीबन 20% ऑफ द ब्रांचेस दे वर क्लोज, बट नाउ अगर आप ये ब्रांचेस का नंबर देखें तो 92% ऑफ द ब्रांचेस दे आर ओपन. इसके अलावा ऑब्वियसली ब्रांचेस कम खुलने की वजह से जो जो चीज़ जो इम्पैक्ट करती है वो होती है फी इनकम. फी इनकम ऑब्वियसली ब्रांच के ऑपरेशन से एक जो है वो बैंक को अर्न करता है. तो व्हाट हैज हैपेंड इज के फी इनकम के अंदर काफी ज्यादा अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर कंपेयर करो तो डिफरेंट बैंक्स ने काफी ज्यादा डिक्रीज देखा है और तकरीबन कोई 8% का जो है वो ईयर ऑन ईयर डिक्लाइन है फी इनकम के अंदर बैंक्स की बैंकिंग सेक्टर के अगर आप फर्स्ट क्वार्टर की जो है वो फी इनकम को कंपेयर करें एज कम्पेयर टू फर्स्ट क्वार्टर लास्ट ईयर. इसके अलावा एक वो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होता है ऑब्वियसली दैट इज obviously the capital of the bank in case agar bank obviously losses face karta hai to it has the buffer ke wo losses ko cover up kar sake. To jo risk obviously risky assets hote hain unka certain proportion hai jo bank ko apne paas rakhna hota hai in case ke agar wo difficult economic situation ki wajah se koi aisi cheez aaye jiski wajah se bank difficulty face kare cash flows ke andar to it can draw that amount out and use it. So currently what State Bank did is that in order to buffer up or increase the capital adequacy ratios of the banking sector, jo dividend tha wo rok liya gaya for the next 2 quarters. Uski wajah se obviously currently agar aap dekha jaye to average jo capital adequacy ratio is far above the regulatory requirement tareeban 18.7% or tareeban 19% ka jo hai wo capital adequacy ratio hai banking sector ka. As compared to जो है वो तकरीबन 10.5% की जो है वो regulatory requirement है. तो काफी ज्यादा buffer है पाकिस्तानी banks जो है वो they are well capitalized you can say. But still that जो central bank है उसने जो dividends for the next 2 quarters वो जो है वो रोक दी है in order to enhance the car further. अब basically ये तो हो गया loan side के ऊपर. अब now let's talk about the investment side either. Obviously जैसे मैंने starting में बात की थी के बैंक के पास 2 एवेन्यूज होते हैं, या तो वो लेंडिंग करते या तो वो ऑब्वियसली इट गोज फॉर इन्वेस्टमेंट्स और बाइंग इनटू गवर्नमेंट सिक्योरिटीज. अब देयर आर 2 टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज. फर्स्टली देयर आर टी बिल्स ट्रेजरी बिल्स जो कि 12 मंथ से लेस टेन्योर के होते हैं एंड देन देयर आर PIBs जो कि 12 मंथ से ग्रेटर टेन्योर के होते हैं. अब जो टी बिल्स हैं बेसिकली एज यू से तो जब इंटरेस्ट रेट्स इंक्रीज हो रहे होते हैं तो बैंक की कोशिश होती है कि जो उनकी इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो की बुक है उसका हायर प्रोपोर्शन जो है टी बिल्स के अंदर बिकॉज एज दे मेच्योर. तो जब इंटरेस्ट रेट पीक कर जाए तो दे बुक
PIVs or jiski wajah se they can earn a constant higher return in case even if interest rates decrease ho jaye tab bhi. So up in the current scenario what has happened is that agar aap stable ke andar dekhen, if you are evaluating a bank to jab obviously interest rates agar aapne PIVs us rate pe liye hue jab interest rates bahut zyada high the to jab interest rates niche aate hain to you book obviously again simple principle hai ki for example market return jo hai वो इस वक्त 7% गया बट एक बैंक है उसने 14% के ऊपर पीआईबी लेकर रखा हुआ तो उसको तकरीबन 7% का एडिशनल डिफरेंशियल मार्कअप जो है वो आ रहा होगा जो उसकी इनकम को जो है वो पॉजिटिवली इंपैक्ट करेगा. अब करंट सिनेरियो के अंदर ये बेसिकली अगर आप लास्ट क्वार्टर देखें मार्च का तो उसके अंदर दिस वॉज द सिचुएशन के टोटल इन्वेस्टमेंट जो है वो उसके अगेंस्ट जो है पीआईबी के अंदर तकरीबन 45 बिलियन का टोटल सरप्लस इस वक्त जो खड़ा हुआ है. अब बेसिकली सरप्लस का बात है कि आपने इंटरेस्ट रेट्स जो थे वो हाई थे तब आपने पीएबीज बाय कर लिए जब इंटरेस्ट रेट्स नीचे आने लगे तो ऑब्वियसली यू बुक अगेन बिकॉज यू आर ऑब्वियसली अर्निंग मोर देन व्हाट द मार्केट इज ऑफरिंग. तो करंटली इन दिस सिनेरियो तकरीबन 45 बिलियन के जो टोटल सरप्लस हैं वो खड़े हैं यहाँ पे अगर आप देखें तो इट्स 45 बिलियन और ये तब था जब एट द एंड ऑफ मार्च क्वार्टर. इफ यू टॉक अबाउट उसके बाद से तकरीबन कोई 500 बेसिस के जो कट हैं वो आ चुके हैं तो दिस नंबर इज गोइंग टू इंक्रीज. सो गोइंग फॉरवर्ड व्हाट बैंक विल डू ऑब्वियसली कि जो कोर इनकम में ड्यू टू डिक्रीज डिक्लाइन इन द इंटरेस्ट रेट्स जो भी कमी आएगी वो पूरी इस तरह हो जाएगी गेन ऑन सेल ऑफ सिक्योरिटीज जो है वो रियलाइज कर सकते हैं बिकॉज दे हैव अ वेरी हेल्दी सरप्लस ऑन देयर पीआईबी पोर्टफोलियो. तो अगर आप एक बैंक को इवैल्यूएट कर रहे हैं तो यू शुड बी looking at ke unka PIB portfolio ke upar surplus kitna hai in this scenario. Higher the surplus on the PIB portfolio better it is for the bank. Aur second cheez ye ho sakti hai ki investment portfolio ka kitna proportion jo hai wo PIBs ke andar hai. Agar zyada proportion PIBs ke andar obviously bank ne jo hai wo rakha hua to obviously that is better but obviously you need to see ke kis rate ke upar PIBs liye gaye hain. Uske liye sabse jo jo acha obviously benchmark hoga in the current सिनेरियो ये होगा कि जो ऑब्वियसली दिस क्वार्टर के रिजल्ट आए तो आप जाके देखेंगे पीआईबी सरप्लस कितना है पर बैंक. हायर द सरप्लस बेटर इट इज फॉर अ बैंक. सो दिस इज हाउ यू एवैल्यूएट कितना ऑब्वियसली व्हेन द इंटरेस्ट रेट्स आर इंक्रीजिंग सो टीबिल्स में कितना प्रोपोर्शन है व्हेन द इंटरेस्ट रेट्स पीक टू पीआईबी में कितना प्रोपोर्शन है. एट द टॉप इफ यू बॉट अ लॉट ऑफ पीआईबी सो दैट इज वेरी गुड फॉर अ बैंक कि जब इंटरेस्ट रेट्स जो है वो नीचे आने शुरू होंगे तो दे विल हैव अ वेरी हेफ्टी सरप्लस. इसके अलावा एक और चीज़ होती है अगर आपने ऑब्वियसली एक बैंक को इवेल्यूएट करना हो तो उसकी जो है वो कॉस्ट टू इनकम रेशो को देखा जाता है. कॉस्ट टू इनकम रेशो बेसिकली ये होता है कि ऑब्वियसली अगर एक बैंक है उसने 1 रुपया कमाया तो उसमें से कितना जो है वो उसकी कॉस्ट है. फॉर एग्जाम्पल एक बैंक ने 1 रुपया कमाया तो उसमें 50 पैसे उसकी कॉस्ट है या 60 पैसे उसकी कॉस्ट है. जितनी कम ऑब्वियसली उसके जो कॉस्ट टू इनकम रेशो होगा उतना अच्छा है एक बैंक के लिए. अब इन द करंट सिनेरियो ऑब्वियसली यू कैन सी दैट तकरीबन कोई एवरेज हम लोगों का तकरीबन 50-55% जो है वो कॉस्ट टू इनकम रेशियो है ऑफ द बैंकिंग सेक्टर. करंट सिनेरियो के अंदर आपने ऑब्वियसली ये चीज देखनी होगी कि कौन से बैंक है जिनमें वन ऑफ है. तो ये मोस्ट ऑफ द बैंक जो है वो ये इस तरीके से उनका कॉस्ट टू इनकम रेशियो भी बड़ा हुआ होता है कि जो है वो वन ऑफ इम्पैक्ट की वजह से जो है एडमिन एक्सपेंसिस बड़े हो जाते हैं जिसकी वजह से ऑब्वियसली दे हैव टू स्पेंड. फॉर एग्जांपल इन द केस ऑफ एचपीएल हियर 74% है उसका कॉस्ट टू इनकम रेशियो. इट डजंट रियली मीन के ऑब्वियसली उनकी एडमिन एक्सपेंसेस ही बहुत ज्यादा आए हैं. आपने देखा होगा पिछले ऑब्वियसली 2 से 3 साल के अंदर या 4 से 5 साल के अंदर कॉस्ट टू इनकम रेशियो किधर है. इफ देयर आर नो ऑब्वियसली वन ऑफ आइटम्स उनको एक्सक्लूड करने के बाद जो है वो कॉस्ट टू इनकम रेशियो क्या निकलता है कि ऑब्वियसली बैंक जो है वो कितनी कॉस्ट इनकर करता है 1 रुपया ऑब्वियसली 100 रुपए कमाने में कितने रुपए वो अर्न कर रहा है. तो लोअर द कॉस्ट टू इनकम रेशियो लोअर द ऑब्वियसली द एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस बाय बेटर इट इज फॉर अ बैंक. आई गेस दैट इज ऑल ऑन द बैंकिंग सेक्टर. सो लेट्स समराइज व्हाट वी जस्ट डिस्कस के सबसे पहले ऑब्वियसली आपने अगर बैंकिंग सेक्टर में इन्वेस्ट करना है तो यू शुड बी लुकिंग एट के जो है इंटरेस्ट रेट्स का आउटलुक क्या है. इंटरेस्ट रेट अगर यहाँ से बढ़ने वाले हैं सही है तो ऑब्वियसली दैट इज पॉजिटिव फॉर अ बैंक और अगर कम होने वाला है तो दैट इज नेगेटिव फॉर अ बैंक. अब इन द करंट सिनेरियो इंटरेस्ट रेट्स जो है वो डायरेक्टली लिंक्ड होते हैं इन्फ्लेशन से. गोइंग फॉरवर्ड अगर इन्फ्लेशन बढ़ेगी तो इंटरेस्ट रेट्स बढ़ेंगे और फिर उसके बाद ऑब्वियसली दैट विल पॉजिटिवली इंपैक्ट द बैंक. अगर इंटरेस्ट रेट्स ऑब्वियसली इन्फ्लेशन कम हो रही है तो इंटरेस्ट रेट्स डिक्लाइन की तरफ चल जाएंगे और ऑब्वियसली दैट इज नेगेटिव फॉर अ बैंक.
सो और सेकेंडली जो चीज ऑब्वियसली आपने देखनी है वो डिपॉजिट बेस देखनी है कि कितना बड़ा है डिपॉजिट बेस. बिगर जितना ज्यादा बड़ा डिपॉजिट बेस होता है एक बैंक का उतना ज्यादा जैसे बात है एक बैंक के अंदर लेंडिंग कैपेसिटी होती है और इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी होती है और उसका ऑपरेशन उतना ज्यादा फैले हुए होता है. और विद इन डिपॉजिट आपने ये देखना है कि प्रोपोर्शन ऑफ ऑब्वियसली द करंट अकाउंट डिपॉजिट या सेविंग अकाउंट डिपॉजिट कितना ज्यादा है. जितना ज्यादा करंट अकाउंट डिपॉजिट या सेविंग अकाउंट डिपॉजिट या करंट कासा है मोस्ट प्रेफरेबली करंट अकाउंट जितना ज्यादा होता है उतना पॉजिटिवली ऑब्वियसली कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट उतने कम होते हैं और उतना ज्यादा पॉजिटिवली इम्पैक्ट करते हैं वो किसी भी बैंक की प्रॉफिटेबिलिटी को. नेक्स्ट चीज जो आपने देखनी है वो ऑब्वियसली उसकी लोन क्वालिटी किसकी दैट इज नेगेटिव फॉर द बैंक. इसके अलावा जो चीज ऑब्वियसली इन्वेस्टमेंट की साइड पे आपने वैल्यू करनी थी वो है द क्वांटम ऑफ पीआईबीज. जितना ज्यादा पीआईबी का क्वांटम होगा इन द करंट सिनेरियो ऑब्वियसली बिकॉज इंटरेस्ट रेट्स आर ऑन डिक्लाइनिंग ट्रेंड इट इज पॉजिटिव फॉर अ बैंक. और लास्टली कॉस्ट टू इनकम रेशियो शुड बी इवैल्यूएटेड कि एक बैंक जो है वो कितना कॉस्ट जो है वो पे कर रहा है व्हेन इट अर्न्स और मेक्स मनी. So higher the proportion of the cost, you know, not better for a bank, or lower the proportion of the cost, better for a bank. This is all. I guess if you guys have any question, you can write in the chat. Hope you are. Thank you, Faisal. I think my voice is clear now. Okay. So Faisal, thank you so much for that overview. If you can just briefly talk about your top picks, because a lot of people are asking questions, like should they buy BOP, Sunary Bank, HBL, Mizan, and so on and so forth. So if you could just briefly touch upon the top picks from your side. So, I mean, if you guys want to know my top picks, you can always refer to my reports. We write regularly our reports and we just published my report on the banking sector last month. So you guys can approach me on my email address. My email address is faisal.irfan@ksbsecurities. You can obviously go on our research portal and access our reports, and you can obviously find my recommendations on that. And you can obviously contact me on our cell number, and then obviously I can give you advices as per your portfolio, but publicly obviously it's not a good time. Okay, Faisal, we have a question here. How long it will take for bank stocks? Hello, Faisal, can you hear me? So we have a question here. How long it will take bank stocks to recover? Yeah, I mean, if you talk about right now, currently, obviously, because of the COVID-19 situation, what happened is ki recently kafi zyada jo hai wo because of the anticipation of the decline in interest rates, bank ke stocks jo hai wo decline ki taraf gaye. But I mean, in the current scenario, I believe ki thoda sa zyada hi undervalued ho gaye going forward, and we could expect ke in the next monetary policy jab jo hai agar yahan pe hi rehti hai to obviously jo hai wo cut nahi aayega to that would be a time that we could see a little increase or recovery in the banking sector ke jab obviously jab interest rates status quo rahenge and obviously inflation jab increase ki taraf badhegi aur given the current COVID situation obviously and the rise in electricity tariffs and the petrol prices, so obviously we don't expect ke jo inflation hai वो यहाँ से काफी ज्यादा जो है वो नीचे आने वाली है, तो इंटरेस्ट रेट भी जो है वो इसी लेवल पे रहेंगे, तो व्हिच इज ऑब्वियसली पॉजिटिव फॉर द बैंक. तो ऑब्वियसली नेक्स्ट मॉनेटरी पॉलिसी तक वी शुड वेट, तो अगर स्टेटस को आता है तो वी कुड सी अ रिकवरी. वी हैव अनदर क्वेश्चन. वी हैव अनदर क्वेश्चन. सो बेसिकली यू टॉक्ड अबाउट द पावर सेक्टर एंड द इन्वेस्टमेंट ऑफ बैंक्स इन द पावर. How do you see it in the future, looking at the current situation in Pakistan going forward? How is it going to impact the banks?
So yeah, if you talk about the power sector, obviously, I mean, in the current scenario, it's a very hedged sector because, I mean, almost all the IPPs are getting, you know, dollarized return on 14% on their investment. So, I mean, if you talk about IPPs, it's a very safe investment because their cash flows don't get hurt. But in the current scenario, what's happening is that government is trying to renegotiate tariffs. If tariffs ki renegotiation ki baat hoti hai, obviously that is going to impact the power sector. Otherwise, the power sector is very foolproof for my policy. It's called one of the best in the world power policy, you know, from the perspective of the power producers, because dollarized return of 14% kahin bahut kam jagah hai duniya mein jahan milta hai. So obviously that's why banks obviously have lended a large chunk of money to the power sector, because obviously once social security or the security of the funds are bahut high, so which is obviously jo NPLs hain wo wahan se aana ka chances bhi bahut kam hai, matlab itna zyada nahi hai as compared to agar aap wholesale sector ki baat karein ya retail sector ki baat karein, jahan obviously demand is dampening. First of all, electricity is a necessity jiski demand obviously going forward increasing only in next year, offering a 14% dollarized IRR. So it's for the investment in the power sector, obviously the chances of getting NPLs are really low. So that's why the exposure is very high. Thank you for that. Yes, sir. We have another question. Why makes Mizan and MCB different from others? They're very downward sticky. So if you can probably comment on Mizan and MCB. If you talk about Mizan, I mean, for special, obviously, specific recommendations, you can always contact me. So one of the reasons is for the Mizan is Mizan is an Islamic bank. So if what happens with Islamic banks is that they don't have minimum deposit rate. So when the interest rates increase, obviously, their net interest margins or NIMs increase in proportion to that. So if you compare with it, with a conventional bank, jonke profitability usme growth kafi zyada aata hai when the interest rate increases, and same in vice versa ki jab interest rates girna shuru hote hain to obviously profitability mein chances hain ke jo net interest margins aur swing usi hisab se ho, to iski wajah se obviously jo tha wo kafi zyada jo hai wo stock ne jo hai wo suffer kiya in the recent times, ke obviously because of the expectation ke jo hai wo profitability kafi zyada jo hai wo hurt hogi. Thank you. There's another question. What do you think low interest rate could be good for automobile sector? Yeah, lower interest rates are obviously very good for the auto sector, because I mean most of the auto sector major gains hoti hai, basically people go and they get a car loan, and then they obviously buy a car with that rather than paying cash. So I mean lower interest rates obviously would generate demand decently. Agar aapne kal parso auto ka number bhi aaye the to dekha hoga to usme kafi zyada uptake hai, sales are recovering. So it's because obviously the decline in interest rate, because agar aap pehle compare kare to agar aap Toyota ji Corolla ji like ki baat kar rahe hain to interest payments jo thi for obviously a car is around 55-56,000 even 13% interest rate ka wo kam ho gaya 35-34,000 rahi, so obviously that is positive for the auto sector. Obviously unki demand jo expectation in the near term ke wo recover kar jayegi. In like 2 months back obviously no car sold because of the lockdown, that was I mean an exceptional month, but going forward obviously with the decline in interest rate we could see an uptick in the Thanks a lot. There's another question. How long is interest rate supposed to be at 5% in estimated time? The interest rates currently are at 7%. Obviously, we cannot give you a specific timeline, but obviously you should follow inflation. Agar aap inflation ko follow kar rahe hain to agar obviously inflation ka outlook going forward ye ke increase hogi to obviously interest rates are going to go up. If the outlook is that inflation yahan se niche aayegi aur under control rahegi to obviously spread bank ye kaam kar sakta hai ki it can obviously go for a cut further cut in the interest rates. So I mean in the current scenario the situation is very volatile,
एंड यू कैन नॉट ऑब्वियसली यू हैव टू सी कि गोइंग फॉरवर्ड इन्फ्लेशन किस तरीके से टर्न आउट करती है. रिसेंटली पेट्रोल प्राइसेस इंक्रीज हुई है जिसकी वजह से ऑब्वियसली इन्फ्लेशन पे थोड़ा सा प्रेशर रहेगा गोइंग फॉरवर्ड, बट उसके बाद किस तरीके से इन्फ्लेशन टर्न आउट करती है इट ऑल डिपेंड्स ऑन द कोविड 19 सिचुएशन. के ऑब्वियसली इफ कमोडिटी क्राइसिस जो पहले ऑब्वियसली आपने 3-4 महीने फरवरी में जो विटनेस किया अगर वो दोबारा देखने को आता है ड्यू टू कोविड 19 तो ऑब्वियसली इन्फ्लेशन ऊपर जा सकती है, देन वी कुड ऑब्वियसली सी इंटरेस्ट रेट्स गोइंग अप माइट. बट इन द करंट सिनेरियो ऑब्वियसली टू प्रोवाइड रिलीफ स्टेट बैंक ने काफी प्रोएक्टिवली जो है वो एक्ट किया और इंटरेस्ट रेट्स हैं वो कट किए और गोइंग फॉरवर्ड भी इन्फ्लेशन अगर यहीं 7-8% इन्फ्लेशन भी ऑब्वियसली काफी सबड्यूड थी फॉर द लास्ट 1-2 मंथ्स और तकरीबन कोई 8% के ऊपर करंट इन्फ्लेशन है. अगर गोइंग फॉरवर्ड इन्फ्लेशन यहीं पर रहती है या यहाँ से नीचे आती है तो ऑब्वियसली वी कुड सी अ कट, बट ऑब्वियसली इट ऑल डिपेंड्स ऑन द इन्फ्लेशन. यू शुड बी लुकिंग एट द इन्फ्लेशन वेरी क्लोजली इन ऑर्डर टू ऑब्वियसली टेक अ पिंच ऑन गोइंग फॉरवर्ड इंटरेस्ट रेट्स कहाँ जाएंगे. Thank you for that, Faisal. Again, there's another question on our Facebook page. Are local banks facing the same challenges as the banks in Europe and US? The Pakistani banks, if you compare, are not like the obviously the regional banks or the banks in Europe. In most of the, if you talk about globally, banks, the whole purpose of the bank is to take money from the depositor and then it lends to corporates or individuals. So in Pakistani banks, the thing is they don't lend that aggressively. What they do is that they obviously park their funds in the government securities, which is obviously in the current scenario very good for the bank because they're very less risky. If you talk about the banks in Europe and America, obviously they're facing a lot more stress than what Pakistani banks are right now because of their high lending. In obviously we talk about the regional markets or the countries, more in the advances to deposit ratio is nearly 80%. If you go in the developed economies, it's more than 100%. So banks in Pakistan are not not lending that aggressively. So I think which is positive in the economic times like these, obviously they won't face that stress. Obviously there is stress, but even 605 billion loans and they've been asked to obviously deferment of the principal, and then even 120 billion loans and they are asked for the restructuring, but that whole sums up only 10% of the book till now, which is not that big a number as compared to banks in the US because of obviously the low lending of the banks in Pakistan. So Faisal, we have another question. How much correlated are banks and the oil stocks? You could say that when in Pakistan, what happens is when oil prices go up, obviously the inflation in the economy goes up and then the interest rates go up. This is not obviously, there is no direct correlation with that. You could obviously create a correlation like this, obviously, because we are a net importer of oil and most of our import bills comprises of oil. And whenever oil prices go up, we see inflation in our economy. So, in that scenario, they are correlated, but you cannot obviously get a direct correlation between both. There's a question asked on Facebook. In the recent Sukuk offering, what was the share of the total chunk that Mizan Bank acquired? I don't know the exact number, but it wasn't. In the recent auction, it wasn't that aggressive as compared to the last auction. But obviously, even if you want to see an exact number, you should be looking at the financial statements that come out this quarter, which are obviously after the results, you will look at, you will see the exact numbers. Right now, if you want to know, you can check out on the website of the Sukuk offering, but I don't think so. There will be exact numbers there. So you'll have to wait. Amounts that you have, obviously, investment book increase hui hai in order to get the Sukuk participation. Thank you for that. There's another
a question. I don't know if SFA can answer. Most brokerage houses are saying that the bank stocks are cheap, but for a patient investor, what do you have to say about it? Yeah, obviously, the current valuations are very attractive. But obviously, there is a risk because of the COVID-19 situation. You don't know the economy is currently very fragile. Obviously, from the valuation perspective, they're very attractive, you could say. But again, we have to look at the economy because obviously, banking sector ki strength se hi obviously economy ki strength jo hai wo determine hoti hai. Pakistani banks, I guess, I mean they are well capitalized. They are able to take any shock that comes in their way due to COVID-19. For the valuations, obviously you can read my report and recommendation. They are available on KSB website. Okay. With this, we'd like to end the session. Thank you so much, Faisal, for joining in. For any questions regarding banking sector or RKSB research, you can subscribe to ktrade.pk, download the application, subscribe to our research, and you can get in touch with a research analyst as well. With that, I'll conclude. If you've got any feedback for us, you can inbox us on our Facebook page, our Twitter account, LinkedIn pages, and so on and so forth. So thank you everyone who joined in, and see you guys next time. Take care and Allah Hafiz.